الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم مئة صابرة يغلبوا مئتين وإن يكن منكم ألف يغلبوا ألفين بإذن الله والله مع الصابرين ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثقل في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة وأجر كريم ورزق كريم والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم صدق الله العظيم محترم حضرات سامعین کرام حاضرین مسجد عزیزوں اور بزرگوں یہ قرآن مقدس کے دسویں پارے کی سورۃ الانفال کی پاکیزہ نورانی مبارک باعظمت مطہر آیتیں ہیں دعا کیجئے اللہ تعالیٰ ان مقدس آیات کی روشنی میں صحیح اور سچی بات عرض کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس سے پہلے کی آیات میں تذکرہ ہے کہ جب بدر میں اچانک بڑے لشکر سے مسلمانوں کا سابقہ اور سامنا ہوا تو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی کہ دشمن کی تعداد اگرچہ کم ہے دشمن کی تعداد اگرچہ زیادہ ہے اور دشمن کے پاس مال و اسباب بھی زیادہ ہے لیکن آپ فکر نہ کیجیے اللہ کی مدد آپ کے ساتھ ہے فرمایا یا ایھا النبی حسبک اللہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ آپ کے لیے کافی ہے اکیلا اللہ حقیقت میں آپ کے لیے کافی ہے پھر فرمایا ومن اتبعک من المؤمنین اور جنہوں نے آپ کی پیروی کی ایمان والوں میں سے اللہ ان کے لیے بھی کافی آپ ہیں آپ کی چھوٹی سی جماعت ہے 313 لوگ اکیلے اللہ آپ کے لیے کافی ہے اور آپ کی ساتھیوں کے لیے بھی کافی ایک مطلب دوسرا مطلب اکیلے اللہ آپ کی مدد کے لیے کافی ہے حقیقت میں اور ظاہر کے اعتبار سے
ये आपकी जो छोटी सी जमात है ये भी काफ़ी। दो मतलब समझ में आए, अल्लाह आपके लिए भी काफ़ी है, आपकी छोटी सी जमात के लिए भी काफ़ी। दूसरा मतलब, हकीकत में अल्लाह अकेले मदद करने के लिए काफ़ी है, आपकी मदद करने के लिए अकेले अल्लाह काफ़ी है, हकीकत के एतबार से। और ज़ाहिर के एतबार से ये अगरचे छोटी सी जमात है लेकिन ये भी आपकी मदद के लिए, क्यों? इसलिए कि छोटी सी जमात ज़रूर है मगर ये मुखलिस ईमान वालों की है और इनके साथ अल्लाह ताला की मदद शामिल है। और बहुत मर्तबा ऐसा हुआ कि छोटी छोटी जमातें बड़े बड़े लश्करों पर ग़ालिब आ गईं। कम मिन फियतिन क़लीलतिन ग़लबत फियतन कसीरतन बिइज़्निल्लाह। कम मिन फियतिन क़लीला, कितनी मर्तबा ऐसा हुआ, फिया जमात, क़लीला छोटी सी जमात, कितनी मर्तबा ऐसा हुआ कि छोटी सी जमात ग़लबत, ग़ालिब आ गई, फियतन कसीरतन, बहुत बड़ी जमात पर कैसे ग़ालिब आ गई? बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की मदद से, अल्लाह की तौफीक से। इसलिए अकेला अल्लाह आपकी मदद के लिए काफ़ी है। और ज़ाहिर के एतबार से ये लश्कर अगरचे छोटा सा है, ये अगरचे 313 हैं, लेकिन ये छोटा सा लश्कर भी ज़ाहिरी एतबार से आपकी मदद के लिए काफ़ी है। ये निहत्ते भी हैं, सामान भी कमतर इनका, नूर ईमा से मगर दिल है मुनव्वर इनका, नूर ईमान से इनका दिल जगमगा रहा है। थोड़े हैं तो क्या हुआ, बेसरो सामान है तो क्या। 313 थे गिनती में ये असहाबे किराम। अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी और फिर क्या कहा, फिर अल्लाह ताला ने एक वादा भी किया ईमान वालों से और खुशखबरी भी सुनाई। वादा भी किया और खुशखबरी भी सुनाई, क़ानून भी बताया कि बद्र में सहाबा थे थोड़े मगर अल्लाह ताला ने कहा कि अपनी तादाद की कमी और माल व असबाब की कमी का ख़्याल मत करो, मुकाबला करो तुम। नतीजा क्या होगा कि अल्लाह तबारक व ताला का वादा है वो आगे बयान किया गया कि अगर 10 तुम्हारे अंदर से होंगे, 10 आदमी साबित कदम रहने वाले, तो वो 200 आदमियों को पर गालिब आ जाएंगे। 10 दो पर गालिब आने का मतलब 10 आदमी अपने कई गुने पर, 10 गुने पर गालिब आ जाएंगे। 10 आदमी किस पर? 200 आदमियों पर। 20 अगर होंगे तो कितने? 200 पर, और 10 हुए तो 100 पर। अल्लाह कह रहा है, या अय्युहन नबी हर्रिज़िल मुमिनीन अलल क़िताल। ऐ पैगंबर, आप ईमान वालों को जिहाद का शौक़ दिलाइए, तरगीब दीजिए, मुकाबले के लिए दुश्मनों से आमादा कीजिए और अल्लाह की खुशखबरी सुना दीजिए। क्या? इन यकुम मिनकुम इशरूना, अगर हुए तुम में से 20, कैसे 20? साबिरूना, सब्र करने वाले, यानी दिल से भी साबित कदम रहने वाले, कदमों से भी साबित कदम रहने वाले, अगर 20 हुए, यगलिबू मियतैन, तो गालिब आ जाएंगे वो 200 पर। कितने पर? कितने पे? 200 पर। वही यकुम मिनकुम मियतुन, और अगर तुम में से हुए 100 साबित कदम रहने वाले, यगलिबू अल्फम मिनल्लज़ीना कफरू, तो वो गालिब आ जाएंगे 1000 पर, उन लोगों पर जिन्होंने कुफ्र किया, 1000 काफिरों पर 100 आदमी गालिब आ जाएंगे, अल्लाह की मदद होगी। ये खुशखबरी भी है, वादा भी है
और साथ साथ बद्र के सहाबा के लिए हुक्म भी है। क्या हुक्म है? कि अगर तुमसे दस गुने भी हों तो उनके सामने से भागना तुम्हारे लिए जायज़ नहीं है। बंद करो, बंद करो इसको, अभी निकल गए, अब बंद कर दो। उन्होंने बाहर से बंद कर, अरे बंद हो तो आप वो देखो। तो क्या कहा? ये हुक्म है, बज़ाहिर खबर है, खुशखबरी है, मगर बद्र में जो सहाबा हैं उनके लिए हुक्म है। क्या हुक्म है? कि अगर 20 हों तो 200 के मुकाबले में उनको जम के मुकाबला करना है, भागना जायज़ नहीं है। और अगर 100 हों तो 1000 के मुकाबले में पीठ फेरना जायज़ नहीं है। अल्लाह ताला फरमाता है क्यों, आखिर ऐसा क्यों कि 10 गुने पर 10 गुना लश्कर है और फिर भी भागने की इजाज़त नहीं? अल्लाह फरमाता जो चीज़ तुम्हारे पास है वो तुम्हारे मुखालिफ के पास नहीं है। तुम्हारे पास क्या है? ईमान है। तुम्हारे पास अल्लाह की गैबी मदद है। उनके पास ना ईमान है ना अल्लाह की गैबी मदद है। फरमाया بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ, इस वजह से कि वो ऐसे लोग हैं जो समझते ही नहीं हैं। ये ईमान वाले हैं और ये इनके साथ अल्लाह की मदद शामिल है। उनको कहाँ पता इनके पास है, और ये चीज़ दुनिया की किसी कौम के पास नहीं। इसलिए अगर वो तुमसे 10 गुने हुए तो तुम्हारे लिए राह फरार जायज़ नहीं है। मुकाबला करोगे तो गलबे का अल्लाह का वादा है, बशर्ते कि तुम साबित कदम रहो। और बद्र में जो सहाबा थे वो सब ऐसे ही थे, थोड़े से तो क्या हुआ थे? कामिलुल ईमान। क्या कहा था उन्होंने? नबी का हुक्म हो तो फान जाएं हम समंदर में और जहाँ को महव कर दें नारे अल्लाह अकबर में। कुरैश मक्का तो क्या हैं, हम सारे आलम से भिड़ जाएं। मक्के के लोग क्या हैं, आप कहें तो दुनिया से हम लड़ जाएं। ये ज़बानी कव्वाली नहीं थी, ये हकीकत में उनका आज़म था, उनका इरादा था, इतना मज़बूत ईमान था। इसलिए उनका कानून भी दूसरा था। क्या उनका कानून था? कि अगर 10 गुना भी दुश्मन तुम्हारे मुकाबले में हो तो तुम्हें साबित कदम रहना वाजिब है और वहाँ से फरार, पीछे हटना, पीठ दिखाना जायज़ नहीं। फिर बद्र में यही हुआ, 313 थे, 1000 का लश्कर जर्रार था, क्या हुआ? गालिब आ गए। बाद में यहाँ दो बातें कही, क्या कहा? इशरूना 20 हों तो 200 पर गालिब होंगे, और अगर 100 हों हैं, अगर 100 हों तो गौर से सुनो, इसलिए बिठाया है आगे, 100 हों तो 1000 पर। ये दो तादाद क्यों जिक्र की? इसलिए कि उस वक्त मुसलमानों की तादाद बहुत कम थी, तो लश्कर दो तरह के होते थे, एक वो जो अल्लाह के नबी भेजते थे और साथ में खुद नहीं जाते थे, किसी को अमीर बनाया भेज दिया, उसको कहते हैं सरिया, और ऐसा लश्कर जिसमें आप खुद तशरीफ़ ले जाते थे उसको कहते हैं गजवा। तो अगर सरिया आप भेजते थे तो 20 आदमियों पर मुश्तमिल होता था, और अगर लश्कर में खुद आप जाते तो कितनी तादाद होती थी? 100 तादाद होती। नहीं समझ में आई बात? चूंकि उस वक्त तादाद कम थी, इसलिए अगर सरिया रवाना फरमाते तो 20 आदमियों का, और अगर खुद तशरीफ ले जाते तो 100 आदमियों के लश्कर के साथ। तो अल्लाह कहता है चाहे सरिया हो चाहे लश्कर हो, अगर 20 होंगे तो 200 पर गालिब,
और अगर 100 होंगे तो 1000 पर गालिब। बाद में फिर ये हुक्म मंसूख हो गया और हुक्म दूसरा आ गया, क्या कि अब जो है 10 गुने पर नहीं 2 गुने पे तुम्हारा मुकाबला हो। अगर तुम साबित कदम रहोगे तो अल्लाह तुम्हें गालिब करेगा और 2 गुने दुश्मन से तुम्हारा भागना जायज़ नहीं। सुनिए, अल्लाह कहता है الآن خفف الله عنكم, अल्लाह ने अब तुमसे इस हुक्म को हल्का कर दिया। हल्का हुआ नहीं हुआ, पहले क्या था, 10 गुना भी है जब भी मुकाबला करना है। अल्लाह कहता अब अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर हुक्म को हल्का कर दिया। क्यों हल्का कर दिया, وعلم ان فيكم ضعفا, और अल्लाह ने जान लिया अब तुम्हारे अंदर कमज़ोरी पैदा हो गई। जैसे पहले ईमान वाले थे, शुरू के ईमान वाले तो आप हैं मगर वो दर्जा ईमान का बाद वालों में नहीं है। क्यों, वो सब मुहाजिर सहाबा थे, वो 13 साल इस्लाम की खातिर मक्के में अज़ियतें बर्दाश्त करके आए थे, उनके अंदर सब्र का और ईमान का बहुत आला दर्जा पाया जाता था। अब जाहिर है वो बड़ी उम्र के थे, जैसे जैसे वक्त गुज़रा वो शहीद हो गए, उनकी वफ़ात हो गई। अब जो बाद के लोग आए हैं तो ये भी ईमान वाले मगर इनके अंदर वो ताकत, वो कुव्वत और वो तवक्कुल अल्लाह पर उनके वहाँ क्या था, थोड़े से थे, यही जो कुछ हैं वो हैं। और यहाँ क्या है, ये देख रहे हैं आज हमारी तादाद पहले से ज़्यादा है। उनको कभी नहीं ये ख्याल आता था हमारी तादाद ज़्यादा है, वो अगर लड़ते थे तो सिर्फ अल्लाह के भरोसे पर। और यहाँ जब तादाद बढ़ी तो ये भी ख्याल आने लगा अब तो तादाद ज़्यादा है तो अल्लाह पर भरोसा थोड़ा सा कम हो गया। ये उस ज़माने की बात है और यही हुक्म रहेगा क़यामत तक। क्यों, उस ज़माने में जैसे ईमान वाले थे अब ऐसे ईमान वाले क़यामत तक पैदा नहीं होंगे। ईमान में ताकत में गिरावट आती जाएगी, इसलिए क़यामत तक के लिए क्या हुक्म है, अलान खफ़फ़ल्लाहु अन्कुम, अब अल्लाह ने तुमसे हुक्म को हल्का कर दिया। वालिमान नफ़ीकुम ज़ाफ़ा, और अल्लाह ने जान लिया तुम्हारे अंदर कमज़ोरी आ गई, सुस्ती आ गई, हिम्मत में कमी आ गई। अब तुम्हारे लिए हुक्म क्या है, फ़ैन यकुम मिनकुम मियतुन साबिरतुन यगलिबू मियतैन, अगर तुम में से 100 आदमी साबित कदम रहने वाले हुए, यगलिबू मियतैन, तो वो 200 पर गालिब आ जाएंगे। शर्त क्या है, साबित कदम रहें, साबिर हों, गुनाहों से सब्र करने वाले, इबादत पर सब्र करने वाले, मुसीबत पर सब्र करने वाले। वई यकुम मिनकुम अल्फ़ यगलिबू अल्फ़ैनि बिइज़्निल्लाह, और अगर हो तुम में से 1000 साबित कदम तो ये क्या होगा, यगलिबू अल्फ़ैन, ये गालिब आ जाएंगे 2000 पर बिइज़्निल्लाह, अल्लाह की मदद से, अल्लाह की तौफीक से। लिहाजा 1000 को 2000 के मुकाबले से 100 को 200 के मुकाबले में भागने की इजाज़त नहीं। वल्लाहु मा साबिरीन, ये डबल से लड़ने के लिए क्यों कहा जा रहा है, इसलिए कि तुम सब्र करने वाले हो और सब्र करने वालों के साथ अल्लाह की मदद होती है, वो दुश्मनों को हासिल नहीं है, इसलिए तुमसे कहा जा रहा है अपनी डबल लोगों से मुकाबला करो और भागने की इजाज़त नहीं। ये तो अल्लाह ने हद बताई है, ये मतलब नहीं है कि अगर वो 300 हों और आप 100 हों तो भाग जाइए, नहीं, 100-200 के मुकाबले में 1000-2000 के इनके लिए भागना जायज़ नहीं। लेकिन अगर 100 हों और वो 3000 हों
और फिर भी अगर आप ना भागें तो फिर क्या है, तो आपके न भागने पर आपको अज्र मिलेगा, सवाब मिलेगा, ये आला दर्जा है। नहीं बात समझ में आई? 100 200 के मुकाबले में ना भागें और 1000 2000 के मुकाबले में ना भागें, ये तो हुक्म है अल्लाह का। लेकिन अगर लोग 100 आदमी 200 नहीं 300 500 से मुकाबले में लड़ जाएं और न भागें तो ये क्या है, ये आला मकाम है, इस पर सवाब भी बहुत मिलेगा। और ऐसा होता रहा, ये तो कुरान का कानून था। नबी करीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में 1000 सहाबा 80,000 से लड़े, कितने 1000 2000 से नहीं, कितने 80,000 से उन्होंने मुकाबला किया। और ग़ज़वे मूता में 3000 मुसलमानों ने, सहाबे किराम ने 2,00,000 रूमियों से मुकाबला किया, कितने थे 2000 नहीं 3000, ईमान वाले कितने थे, अरे ईमान वाले कितने थे सहाबा ग़ज़वे मूता में, कितने, और सामने कितना बड़ा लश्कर था, ये बैठ के सुनने बताइए, मतलब ये इरादा भी नहीं करते हम सुने, अगर आदमी इरादा करे तो अल्लाह ताला उसके जहन में डालता है। वो एक साहब थे, उनको सुनाई नहीं देता था और वो मशीन लगाया करते थे, क्या समझे, तो बेचारे वो दर्द में फिर भी बैठते रहे, नतीजा क्या हुआ, अब वो बग़ैर मशीन के पूरा दर्द सुनते करते सब समझ में आता है। जब आदमी इरादा करता है तो अल्लाह की मदद आती है, इरादा ही नहीं है, बैठे रहेंगे खाली बस, और आगे बढ़ के बैठो थोड़ा सा, डरो नहीं, सुभान अल्लाह। तो कितने थे ग़ज़वे मूता में ईमान वाले, कितने थे 3000, और सामने रूमियों का ईसाइयों का लश्कर कितना था, कितना 2 2,00,000, 2,00,000 ज़्यादा होता, 3000 3000 ज़्यादा होता है, तो उन्हें तो फिर रहने दीजिए, आप फिर रहने दीजिए, हम आपसे नहीं पूछेंगे, 3000 ज़्यादा होता है या 2,00,000, 2,00,000 ज़्यादा होता है, गौर करके बोलिए, थोड़ा दिमाग पर जोर दीजिए। तो लड़े अल्हम्दुलिल्लाह, उसी में हज़रत ज़ैद शहीद हुए, हज़रत जाफ़र शहीद हुए, अब्दुल्ला इब्न रवाह शहीद हुए, और बाद में हुज़ूर पाक अलैहि सलाम ने सहाबा को मिंबर पर बैठ के बताया, अब मुसलमानों का झंडा उसने लिया है जो अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार है, यानी हज़रत खालिद ने वली, और 9 तलवारें टूट गईं हज़रत खालिद की उस जंग में। मामूली बात है, 125 जंगें लड़ी हज़रत खालिद ने और किसी जंग में शिकस्त नहीं हुई। इस जंग में कितने थे 3000, और लड़ रहे किससे 2,00,000 से। दुनिया हैरत में है, मुखालिफ हैरत में, और मुआफिक मुसलमानों का हाल क्या हो रहा था, ये सब जो कुछ है ये खालिद की बरकत है, ये जो फतूहात हो रही हैं ये किसकी वजह से हो रही हैं, खालिद की वजह से हो रही हैं। हज़रत फारूक आज़म ने देखा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में खालिद याद करते रहे, सिद्दीक़ अकबर के ज़माने में करते रहे, फारूक आज़म का जब ज़माना आया तो फारूक आज़म ने हज़रत खालिद को ओहदे से माजूल कर दिया। क्यों माजूल कर दिया, ये बताने के लिए कि मुसलमानों के अकीदे ख़राब न हो, कि खालिद की वजह से फतेह होती है, ऐसा नहीं है, फतेह देने वाली ज़ात अल्लाह की है, खालिद हो जब भी, ना हो जब भी।
अगर ये अकीदा मुसलमानों का बन गया खालिद की वजह से फतेह होती है, तो फिर जिस दिन खालिद न हुए तो सब कहें आज खैरियत नहीं है, भरोसा गैरुल्लाह पे हो जाएगा। हजरत फारूक आजम की दूरबीन निगाहों को तो देखिए आप, जा से गुम रही आने का इम्कान पाया है हमसर, जहाँ से गुमराही आने का कोई दरवाज़ा चोर नज़र आया हज़रत उमर को, जिस दरवाज़े से फसाद उम्मत में आ सकता है वो दरवाज़ा मुकफ़ल कर दिया फारूक आदम ने, उस दरवाज़े पर हज़रत उमर ने ताला लगा दिया। तो बाहर सूरत अल्लाह ताला क्या फरमाता है, फिर ग़ज़वे बद्र में अल्लाह की मदद आई, 313 थे, 1000 पे गलबा हुआ और 1000 गिरफ्तार भी हुए और माल गनीमत भी हासिल हुआ। इससे पहले कोई गज़वा हुआ नहीं था जिसमें लोग गिरफ़्तार होके आए हों, इससे पहले कोई गज़वा नहीं था जिसमें माल गनीमत आया हो, इसलिए अल्लाह ताला का कोई हुक्म भी पहले से मौजूद नहीं था। इन क़ैदियों के साथ क्या किया जाए, माल गनीमत का क्या किया जाए, पहला गज़वा है, इसमें 70 लोग गिरफ़्तार होकर के आए और उनको रखा कहाँ गया, मस्जिद नबवी में, और अल्लाह के नबी और सहाबा आराम कर रहे हैं। सहाबा देख रहे हैं अल्लाह के नबी को नींद नहीं आ रही, नबी को नींद नहीं आ रही, इसका मतलब नबी सो जाएं फिर हम सोएं, ये थे सहाबा। तो पूछा, आपने फरमाया इन कैदियों में मेरे चचा हजरत अब्बास रजी अल्लाह अन्हु भी हैं और उनको ऐसे बांधा गया है मजबूत, जिसकी वजह से उनके कराहने की आवाज़ मेरे कानों में आ रही, मुझे नींद कैसे है। सहाबा ने जब सुना तो वहाँ क्या था, एक ज़रा मर्दी जो पाली जाएगी फिर तबीयत क्या संभाली जाएगी, वो तो इशारे के मुंतज़िर होते थे, बंधन ढीले कर दिए और सारे कैदियों को ढीले कर दिए। फिर अल्लाह के नबी को नींद आई, इसी मौके पर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि देखो बद्र में जो लोग आए हैं दुश्मन से लड़ने के, दुश्मन बन करके, इनमें कुछ लोग ऐसे भी हैं जो ज़बरदस्ती लाए गए हैं, अगर किसी के काबू में आए तो उनको कत्ल ना करना। आपने नाम लिया अबुल बुख्तरी को कत्ल ना करना, अब्बास को कत्ल ना करना, मगर अंसार सहाबा में से एक सहाबी ने हज़रत अब्बास को गिरफ़्तार किया और उन्होंने सुना और कहा कि ये तो कोई बात नहीं, अगर हमारे बाप दादा अगर गिरफ़्तार हों तो उनको कत्ल कर दिया जाए और अब्बास को छोड़ दिया जाए, ऐसा कैसे हो सकता है। अल्लाह के नबी के कानों में ये आवाज़ पहुंची, आपको अपने चचा की बड़ी फिक्र थी और आप जानते भी थे कि वो अंदर से इस्लाम ला चुके हैं, अंदर से जाहिर नहीं किया है उन्होंने और वो ज़बरदस्ती लाए गए, तो आपने किसको बुलाया पता है, किसको बुलाया, ये पता चला हमारे चचा जो हैं हो सकता कत्ल कर दिए जाएं, तो हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने किसको बुलाया पता है, हज़रत उमर को, हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब को बुलाया और आपने फरमाया उमर क्या नबी के चचा को कत्ल कर दिया जाएगा, या अबा हफ्स, ए हफ्सा के बाप। हज़रत उमर कहते हैं कि मेरी कुनियत है अबू हफ्स और ये कुनियत अल्लाह के नबी ने मुझे दी है और सबसे पहले आपने मुझे हफ्सा का बाप कब कहा, जब आपको ये ख़बर मिली कि अब्बास को कुछ लोग कत्ल करना चाहते हैं,
اے ابو حفصہ، حفصہ کے باپ، کیا نبی کے چچا کو قتل کر دیا جائے گا؟ فرما اجازت دیجئے میں جاؤں. آپ نے فرما جاؤ. وہ گئے اور انصار سے کہا کیا ارادہ ہے؟ کہ نہیں، ارادہ کیا ہے، جو آئے ہیں ان کو قتل کر. کہا اگر نبی کی مرضی نہ ہو پھر بھی؟ نبی کی مرضی نہیں ہے. کہا نبی کی مرضی نہیں تو لے جاؤ. یہ ہے انصار صحابہ. اب حضرت عمر حضرت عباس کو لے کے چلے اور راستے میں ان سے کہنے لگے اسلام قبول کر لیجئے آپ، اور اگر آپ اسلام قبول کر لیں گے تو مجھے بہت خوشی ہوگی. اللہ کی قسم اگر میرا باپ مسلمان ہو جاتا تو مجھے اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنا آپ اگر مسلمان ہو جائیں گے تو مجھے خوشی ہوگی. کیوں؟ اس لیے کہ آپ اللہ کے نبی کے چچا ہیں. آپ کے اسلام لانے سے اللہ کے محبوب کو خوشی ہوگی، میرے باپ کے اسلام لانے سے اللہ کے نبی کو اتنی خوشی نہ ہوتی. پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لائے گئے. اب اس کے بعد مسئلہ یہ تھا کہ پہلے پہلے قیدی آئے ہیں، ان کا کیا کیا جائے؟ شریعت کی طرف سے کوئی حکم آیا نہیں تھا، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا صحابہ سے کہ بھائی ان کے بارے میں تم لوگوں کی کیا رائے ہے. ایک روایت میں ہے کہ حضرت جبریل نے آ کے کہا کہ ان مسلمانوں کو بتا دو تمہارے سامنے دو آپشن ہیں. کہے دو، ایک تو یہ ہے کہ تم ان کو قتل کر دو، دوسرا آپشن یہ ہے کہ ان سے فدیہ لے کے، پیسہ لے کے، روپیہ لے کے ان کو چھوڑ دو. تمہیں اختیار ہے، چاہے اس پہ عمل کرو چاہے اس پہ عمل کرو، لیکن اگر فدیہ لے کر کے چھوڑا گیا تو یہ 70 ہیں، اگلے سال تمہارے 70 آدمی بھی قتل ہوں گے. نہیں سمجھ میں آئی بات؟ اب تمہاری مرضی ہے، جو تم اختیار کرو، چاہے ان کو قتل کر دو، یہ قتل کے مستحق ہیں. 13 سال انہوں نے مسلمانوں کو ستایا ہے، عاجز کیا ہے. یہ خباب کو دہکتے ہوئے انگاروں پہ لٹانے والے، یہ بلال کو گھسیٹنے والے، یہ سمیہ کے قاتل، یہ نبی کی گردن میں چادر کا پھندا لگانے والے، یہ وہی ظالم ہیں. یا تو قتل کر دو، تمہیں اختیار ہے، اور یا تو قتل کر دو، یا پھر دوسرا آپشن کیا تھا؟ ہاں، فدیہ لے کے، پیسہ لے کر کے، مال لے کر کے کچھ ان کو چھوڑ دیا جائے. لیکن اگر اس پر عمل کیا گیا، کاہے پر؟ فدیہ لے کے چھوڑنے پر، تو 70 مسلمان بھی شہید ہوں گے اگلی مرتبہ. اب حضور پاک علیہ السلام نے دونوں باتیں صحابہ کے سامنے رکھی. اب مشورہ ہو رہا ہے تو حضرت فاروق اعظم کا مشورہ یہ تھا کہ ان سب کو قتل کر دیا جائے. یہ کفر کے امام ہیں، یہ چودھری ہیں، یہ سردار ہیں، یہی فتنے کی جڑ ہیں. اگر ان کو ختم کر دیا جائے گا تو فتنہ ختم ہو جائے گا. بلکہ حضرت عمر نے فرمایا میرا خیال تو یہ ہے ہر آدمی اپنے رشتہ دار کو اپنے ہاتھ سے قتل کر. علی سے کہیے وہ اپنے بھائی عقیل کو قتل کریں، اور حمزہ سے کہیے وہ اپنے بھائی عباس کو قتل کریں، اور مجھ سے کہیے میں اپنے ماموں کو قتل کروں. حضرت عمر کی رائے، حضرت سعد بن معاذ کی بھی یہی رائے، عبداللہ ابن رواحہ کی رائے تھی کہ آگ جلائی جائے، سب کو اسی میں بھسم کر دیا جائے. یہ معمولی لوگ نہیں ہیں. حضور پاک علیہ السلام نے سنی ان کی بات، پھر حضرت صدیق اکبر کھڑے ہوئے اور کہا اے اللہ کے رسول، یہ جتنے قیدی ہیں
ये सब गैर इनमें कोई नहीं, ये सब रिश्तेदार हैं। हर कबीले से अल्लाह के नबी की रिश्तेदारी थी, ये सब रिश्तेदार हैं। लिहाजा बेहतर ये होगा कि अगर इनसे फिदिया लेकर इनको छोड़ दिया जाए तो हो सकता है आइंदा यही मुसलमान हो जाएं, सब हो जाएं। ये सब न हुए तो थोड़े बहुत इनमें से मुसलमान हो जाएंगे, फितना ख़त्म हो जाएगा और मुसलमानों की माली हालत भी मज़बूत हो जाएगी, आइंदा जंग के लिए असलहे का इंतज़ाम भी हो जाएगा। सिद्दीक अकबर ने यह राय दी। ज़्यादातर सहाबा ने सिद्दीक अकबर की जब राय सुनी तो ज़्यादातर सहाबा की राय वही थी जो सिद्दीक अकबर की राय थी। क्यों? इसलिए कि इसमें उन लोगों की रिहाई भी है और इसमें माल भी हासिल होगा, मुसलमानों को माली पोजीशन भी मजबूत हो जाएगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन हैं, आपने दोनों की राय सुनने के बाद कहा कि बाद लोगों के दिल बड़े नर्म होते हैं और यहाँ तक कि दूध से ज़्यादा नर्म होते हैं, और बाद लोगों के दिल सख्त होते हैं यहाँ तक कि पत्थर से ज़्यादा सख्त होते हैं। फिर आपने कहा सिद्दीक अकबर तुम्हारी मिसाल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरह है, है? फ़मन तबिअनी फ़इन्नहु मिन्नी वमन असानी फ़इन्नका गफूरुर रहीम। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा था ऐ अल्लाह ये मेरी औलाद है, इनमें से जो मेरा कहना माने वो मेरा है, जो नाफरमानी करे तो आप तो बख्शने पे कादिर हैं, ये नहीं कहा अज़ाब दीजिए। और तुम्हारी मिसाल ऐ अबू बकर सिद्दीक ईसा अलैहिस्सलाम की तरह है। ईसा अलैहिस्सलाम क्या कहें? इन तुअज़्ज़िबहुम फ़इन्नहुम इबादुक व इन तग़फ़िर लहुम फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। ऐ अल्लाह ये तेरे बंदे हैं, अगर आप इनको अज़ाब दें तो आपके बंदे हैं, आपको हक हासिल है, अगर आप इनको माफ़ कर दें तो आप अज़ीज़ हैं, कुदरत है आपको माफ़ करने की, आप माफ़ करने में हिकमत होगी तो माफ़ भी कर देंगे। फिर आपने कहा उमर तुम्हारी मिसाल हज़रते मूसा अलैहिस्सलाम जैसी है, जलाल का गलबा। क्या कहा था मूसा अलैहिस्सलाम ने? रब्बना अतमिस अला अमवालिहिम वश्दुद अला कुलूबिहिम फला युमिनू हत्ता यरबुल अज़ाबुल अलीम। अल्लाह फिरौन के माल मिटा दीजिए, इनके दिलों को सख्त कीजिए, ये अजाब जब तक न देख लें ईमान भी न लाएं। और तुम्हारी मिसाल नूह अलैहिस्सलाम की तरह है। नूह अलैहिस्सलाम को जब पता चला अब कोई ईमान नहीं लाएगा तो उन्होंने क्या कहा था? है असलम क्या कहा था? अच्छा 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 रब्बी ला तज़र अलल अर्द मिनल काफिरीन दय्यारा। ऐ अल्लाह इन जालिमों में से किसी एक आदमी को जिंदा न छोड़िए। फिर हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने इस पर अमल किया, इसलिए कि यह नरमी का फैसला था। कौन सा? इधर से एक दरवाज़ा खोल देना चाहिए कम से कम, साइट वाला सब बंद कर देते हैं बिल्कुल एकदम से। तो क्या हुआ? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी पर अमल किया, फ़िदिया लेके छोड़ दिया जाए। जब फ़िदिया लेके छोड़ा गया उनमें से बहुत सारे लोग वाकई ईमान बोलो ले आए, वो रिश्तेदार भी थे भाई, हुजूर के चचा थे हज़रत अब्बास, हज़रत अकील हुजूर के चचादाद भाई, और हज़रत अली के, हज़रत अली के क्या थे वो? हैं अब्दुल क़य्यूम क्या थे वो? हज़रत अली के कौन थे वो? न बोल भाई, सगे भाई, हज़रत अली के सगे भाई, और हज़रत अबुल आस भी थे जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद थे बड़े वाले, हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा के शौहर हज़रत अबुल आस।
और ये सब के सब ईमान लाए। हज़रत अब्बास ईमान लाए, हज़रत अकील ईमान लाए, हज़रत अबुल आस ईमान लाए, इनके अलावा और भी लोग ईमान लाए और फिदिया उनसे ले लिया गया, इसी पे अमल हुआ। लेकिन बाद में क़ुरान पाक की आयत नाजिल हुई, उसमें यह बताया गया कि मुसलमानों, तुमने नबी को जो मशवरा दिया यह मशवरा ज़्यादा पसंदीदा नहीं था। पसंदीदा मशवरा वही था जो हज़रत उमर ने दिया था। क्या कहा अल्लाह ने, सुनिए इस मज़मून को। अल्लाह ने क़ुरान की इस आयत में इस तरह बयान किया, मा काना लिनबीयिन अन यकूना लहू असरा, किसी नबी की शान नहीं है कि उसके पास कैदी बाकी रहें, लोगों को कैद किया जाए, गिरफ्तार किया जाए और बाकी रखा जाए, इसकी नौबत ही नहीं आना चाहिए। हत्ता युस्खिना फिल अर्ध, यहाँ तक कि ज़मीन में खूब खून बहा दिया जाए, कैदी ना बनाए जाएं, पहले कायदे से खून बहा दिया जाए, उनकी ताकत को, उनकी कुव्वत को, उनके फितने को कुचल दिया जाए। इसलिए जिहाद का मकसद फसाद ख़त्म करना है, और फसाद कब ख़त्म होगा, जब फसादी ख़त्म हो। तुरीदूना अरदत दुनिया, तुम लोग दुनिया का इरादा कर रहे थे कि माल इसमें मुझे मिल जाएगा। ये बात अल्लाह को नापसंद क्यों थी, इसलिए कि इसमें अल्लाह ही ने तो इख्तियार दिया था, चाहो तो फिदिया लेके छोड़ दो, मगर उसके साथ में एक बात और भी तो थी, क्या? अगर फिदिया लेके छोड़ा तो तुम्हारे कितने 70 आदमी कत्ल होंगे, और तुमने फिर भी फिदिया ले लिया। एक ईमान वाला अल्लाह के वहाँ बड़ा कीमती है। ये बात इसलिए अल्लाह को नापसंद थी। हदीस में आता है कि एक जंग में एक सहाबी के पत्थर लगा सर में, क्या हुआ, और पत्थर बड़ा ज़ख्मी हो गया, उनको हुई नहाने की हाजत और नमाज़ पढ़ना है, तो उन्होंने मसला पूछा कि तुम लोग ये बताओ, मेरे लिए गुंजाइश है कि मैं तयम्मुम कर लूँ, यह गुस्ल ही मुझे करना ज़रूरी है। वो लोग जो मौजूद थे उनको ये बात मालूम नहीं थी, वो यही समझते थे फ़ैलम तजदुमान फ़तेह ममू सईदन तय्यबा, अगर पानी न मिले तो तयम्मुम करो, कुरान में है और यहाँ पानी मौजूद है, तो उनका हम तुम्हारे लिए तयम्मुम की गुंजाइश नहीं पाते। उस आदमी ने बेचारे ने गुस्ल किया, ज़ख्मों के ऊपर जब पानी पड़ा तो उसके नतीजे में इंतकाल हो गया उनका। जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को इसकी इत्तला मिली तो आपने फरमाया, जब मसला नहीं मालूम था तो नहीं बताना चाहिए था। कतलूह कतलहुमुल्लाह, इन्होंने उनको मार डाला, अल्लाह इनको कत्ल कर दे, गुस्से का आपने इजहार किया। एक आदमी के बारे में आपने ये कहा था, और यहाँ बताया जा रहा कितने आदमी, 70। इसलिए अल्लाह ताला फरमा तुरीदूना अरदत दुनिया, तुम दुनिया का सामान चाहते थे कि इसमें तुम्हें फिदिया मिल जाए। हालांकि सहाबा ने जो फिदिया लेने की बात की थी वो खालिद दुनियादारी क्या था, उसमें दीन था, हो सकता यही मुसलमान हो जाए, हो सकता इनकी औलादें मुसलमान हो जाएं, और क्या था, इसके ज़रिए से मुसलमान अपने जिहाद की तैयारी इस माल के ज़रिए से कर सकेंगे। ये दुनिया है, ये दीन है, बोलो, ये तो दीन ही है। लेकिन कहीं थोड़ा सा ये भी था कि मुसलमानों की जो हालत ख़राब है, माल मिलने से ये भी सही हो जाए, ज़रा सा उसमें दुनिया का भी पहलू था। ये नाजायज़ और हराम नहीं था, मगर अल्लाह क्या चाहता था कि सहाबा का मकाम ऐसा हो कि फरिश्ते भी उसको न पा सकें, सहाबा के किसी काम में दुनिया का दखल ही न हो, इतना सा भी न हो। दीन भी था और दुनिया भी थी, लेकिन अल्लाह ये चाहता था कि सहाबे किराम का दुनिया की तरफ नज़र ही न जाए।
इसलिए इसके ऊपर बाकायदा इताब किया अल्लाह ताला ने। वल्लाहु युरीदुल आखिरा, और अल्लाह ताला आखिरत का इरादा रखता था। आखिरत के इरादे का मतलब ये है, यानी सिर्फ अल्लाह के अजर के ऊपर, अजर और अल्लाह का सवाब की उम्मीद रखो, और बेहतर यही है कि इस फितने को ख़त्म करो। वल्लाहु अज़ीज़ुल हकीम, और अल्लाह ज़बरदस्त है, हिकमत वाला है। मतलब माल की क्या भी साथ है, फिर जंगे होंगी, फिर मुकाबले होंगे, अल्लाह तुम्हें गलबा अता फरमाएगा, और अल्लाह तुम्हें माल गनीमत के ज़रिए से मालदार भी कर देगा। फिर अल्लाह ताला ने क्या फरमाया वो सुनिए। अल्लाह का लौला किताब मिन अल्लाह सबक लमस्सकुम फीमा अख़ज़्तुम अज़ाबुन अज़ीम, अगर एक बात अल्लाह ताला की तरफ से पहले से लिखी हुई बोलो न होती, तो तुम लोगों ने जो काम किया है, ये काम ऐसा था तुम सबको सजा दी जाती। नहीं समझ में आई बात? एक बात अगर ऐसी ना होती, यानी एक चीज़ है जो रुकावट बन गई, अगर वो चीज़ न होती तो जो फिदिया लेके तुमने छोड़ दिया है, इस पर अमल करने के नतीजे में तुम सबको सजा दी जाती। वो क्या चीज़ थी? अब समझने की चीज़, वो क्या चीज़ लिखी हुई थी जो रुकावट बन गई और सजा दी जाती है? एक हदीस में आता है कि हज़रत उमर आए तो देखा अल्लाह के पैगंबर रो रहे और अबू बकर सिद्दीक़ भी रो रहे। तो हज़रत उमर आए और पूछा क्यों रो रहे हैं आप लोग, अगर रोने की बात हो तो हम भी रोएं, वरना रोने वाली सूरत ही बना ले। आपने फरमाया वो अजाब जो फिदिया लेने की सूरत में उम्मत पर आता, वो अजाब मुझे आँखों से बोलो दिखा दिया गया। ये जो दरख्त है, यहाँ पर मुझे वो अजाब दिखाया गया। अजाब देना नहीं था अल्लाह को, बल्कि खाली अजाब दिखाना था। जैसे एक रिवायत में आता है, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तिस्का की नमाज़ पढ़ी, बारिश तलब करने वाली, और आपने देखा कि सफ़ा पहाड़ी पर जन्नत और जहन्नम नज़र, क़िबले की दीवार में जन्नत आपको दिखाई गई और जहन्नम दिखा दी गई। ऐसे ही अज़ाब दिखा दिया गया। इससे ये पता चलता है हज़रत उमर की राय अल्लाह की नज़र में ज़्यादा पसंदीदा थी, और यहाँ जो अजाब नहीं आया उसकी वजह क्या है वो सुनिए। लौला किताबुम मिन अल्लाही सबक लमस्सकुम, अगर अल्लाह ताला की तरफ से एक बात पहले से लिखी हुई ना होती, लमस्सकुम, तो तुमको पहुँचता। फीमा अख़ज़्तुम, उस चीज़ में जो तुमने वसूल कर ली, ले ली, क्या पहुँचता? अज़ाबुन अज़ीम, बड़ा अजाब पहुंचता। मगर एक बात अल्लाह के वहां पहले से तय हो चुकी थी, इसीलिए अजाब नहीं आया। अब वो पहले से क्या बात तय हो चुकी थी, कुरान में साफ साफ बोलो नहीं लिखा है। इसके कई मतलब हो सकते हैं। एक मतलब ये हो सकता है कि अल्लाह ताला की तरफ से पहले से क्या तय हो चुका है पता है? जो बद्र में सहाबा शरीक हुए हैं उन पर अजाब नहीं होगा। और ये वाकया कब का है, कौन सी जंग का है? ग़ज़वे बद्र का। बद्र में जो सहाबा शरीक हुए हैं, क्या कहा अल्लाह ताला के पैगंबर ने, कद अल्लाह फरमाता कद गफ़रतु लकुम इअमलू मा शीतुम, तुम जो जी चाहे करो, हम तुम सबको माफ़ कर चुके। बद्र के तमाम सहाबा को अल्लाह माफ़ कर चुका है। अगर ये बात न होती तो फिदिया लेने पर अजाब आ जाता। एक बात। दूसरा मतलब कि पहले से ये बात तय थी, जो कैदी गिरफ्तार किए गए हैं इनमें से कुछ मुसलमान बाद में बोलो ना बाद में मुसलमान हो जाएंगे। जो कैदी गिरफ्तार हुए हैं, जो कैदी आए हैं, इनमें से कुछ
उनका मुसलमान होना पहले से कातिबे तकदीर ने लिख दिया था। अगर ये बात ना होती तो फिदिया लेने की वजह से अजाब आ जाता और वाकई वो कैदी बाद में मुसलमान हो गए। तीसरा मतलब ये भी हो सकता, अल्लाह की तरफ से जब किसी चीज़ का साफ साफ हुक्म ना आए और सहाबा उस पर अमल कर लें तो अल्लाह ऐसे अमल पर अजाब नहीं देता। तीन बातें हुई। चौथी बात कौन सी बात? चौथी बात जो अजाब के लिए रुकावट थी कि इससे पहले न जंग हुई थी न माल गनीमत आया था। अरे आया था कहीं माल गनीमत? बोलो, जंग ही नहीं तो माल गनीमत कहाँ से आता? और पहली जो कौमें थी, पहली उम्मतें थी, उनमें जिहाद होता था और जो माल गनीमत आता था उसका इस्तेमाल करना हलाल नहीं था। और आपकी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए माल गनीमत हलाल होने वाला था, अगरचे अल्लाह के नबी ने अभी इत्तला नहीं दी थी, मगर माल गनीमत बोलो हलाल होने वाला था। यह हुक्म आने वाला था कि जो माल गनीमत हासिल हो वो मुसलमानों के लिए, मुजाहिदीन के लिए उसका लेना इस्तेमाल करना हलाल, ये हुक्म आने वाला था। ये हुक्म अल्लाह की तरफ से तय हो चुका था मगर अभी सहाबा को बताया नहीं गया था। जो फिदिया लिया सहाबा ने ये भी माल गनीमत है। तो अगर ये बात पहले से तय ना हो चुकी होती कि इस उम्मत के लिए माल गनीमत हलाल होगा तो जो तुम लोगों ने फिदिया ले लिया है, माल गनीमत ले लिया है, इस पर अल्लाह का अज़ाब आ जाता, मगर अल्लाह की तरफ से तय था। वत्तकुल्लाह, फिर जब सहाबा की ये आयत नाजिल हुई तो सहाबा तो डर गए, भाई फिदिया तो ले लिया, अब इस फिदिये के माल को इस्तेमाल करना हम लोगों के लिए जायज़ नहीं है, इसलिए कि अल्लाह ताला की तरफ से क्या हुक्म आ रहा है, क्या आया? अगर अल्लाह ताला की तरफ से ये माल रुकावट न होती तो फिदिया लेने पर तुम्हारे ऊपर अजाब आ जाता। जब इतनी अल्लाह ताला की तरफ इताब आया है इसका मतलब ये माल ठीक नहीं है, डर गए साहबा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया ये जो माल गनीमत तुम्हें मिला है इसका इस्तेमाल करना तुम्हारे लिए हलाल है, तुमने जल्दबाजी की और वो फैसला कर लिया, लेकिन इस माल का इस्तेमाल करना तुम्हारे लिए बिल्कुल हल। क्या कहा? फकुलू मिम्मा गनिमतुम हलालन तय्यिबा, तो तुम खाओ उसमें से जो तुम्हें माल गनीमत में हासिल हुआ है, ये बिल्कुल हलाल और पाकीज़ा और तय्यिब है तुम्हारे लिए। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह से डरते रहो, आइंदा एहतियात करते रहो, फूक फूक कर कदम रखते रहो। इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, अल्लाह बहुत बख्शने वाला रहम फरमाने वाला है। जब फिदिया नबी करीम अलैहिस्सलाम ले रहे थे तो फिदिया में कितना तय हुआ पता है? इतने बड़े बड़े मुजरिम, इनके छोड़ने के लिए जो फिदिया रखा गया 400, कितना? 400 दिरहम, बहुत मामूली था। चुनाचे फिदिया लिया गया। जब हुजूर के चचा की बारी आई, कौन? हजरत अब्बास, तो ये अपने साथ 700 गिन्नियाँ लाए थे खर्च करेंगे। जब इनको गिरफ्तार किया गया वो 700 गिन्नियाँ भी ले ली गई, तो इन्होंने कहा मेरे पास तो कुछ बचा नहीं, अब मैं फिदिया कहाँ से दूँ? मेरे पास जो कुछ था वो आप लोगों ने ले लिया है, वही फिदिया में जोड़ लीजिए। आपने फरमाया कहाँ हजरत चचा की इतनी रियायत थी, अब क्या है? अब आप फरमाते जी नहीं, वो तो माल गनीमत है, फिदिये की रकम आप अलग से दीजिए, और आप ही को अपनी रकम नहीं देना है, आप चचा हैं, आपके दो भतीजे भी हैं। कौन कौन? एक हजरत अली के भाई अकील, एक नौफल इब्ने हारिस इब्ने अब्दुल मुत्तलिब, ये दो भतीजे भी हैं, इनका भी फिदिया आप दीजिए, 400 तुम्हारे 400 भतीजों को।
अब हज़रत अब्बास ने कहा, इतनी ताकत मेरे पास कहाँ है, जो था मैं ले आया, और उसके बाद ये है कि मुझे तो भीख मांगना पड़ेगी। क्या करना पड़ेगा? अरे ये 1200 अदा करने के लिए भीख मांगना। अल्लाह के पैगंबर ने कहा, चचा और वो पैसा जो आपने मेरी चची उम्मुल फजल को बद्र की जंग में आने से पहले रात के अंधेरे में हवाले किया था, वो कहाँ गया, वो कहाँ गया? तो 20,000 दराहिम हजरत अब्बास ने अपनी बीवी को हवाले किए थे और कहा था, अगर मैं आ गया तो मैं परवरिश करूँगा, कसम की और फजल इब्ने अब्बास की, फजल की, और अगर मैं ना आ सका तो ये मेरे बच्चों की तरबियत ना नफका ज़रूरियात के लिए ये पैसा है। हजरत अब्बास ने कहा, ये आपको किसने बताया? ये तो मुझे मालूम है और मेरी बीवी तीसरे को पता नहीं है। आपने फरमाया, मुझे अल्लाह ताला ने खबर दी। हजरत अब्बास के दिल में इस्लाम की गुंजाइश तो पहले से थी, अब इस वाक़े के बाद उनको और मज़ीद यकीन हो गया। अब पैसा एक अजीब चीज़ है, जब आदमी से लिया जाता है, जब उसको दिया जाता है तो अगर कम मिलता है तो उसे अच्छा लगता है, बोलो कम मिलता है तो अच्छा नहीं लगता, और अगर उससे लिया जाता है तो नहीं अच्छा लगता है ना। अगर दिया जाए, कम दिया जाए तो अच्छा नहीं लगता, ज़्यादा चाहता है, और अगर लिया जाए, थोड़ा सा भी लिया जाए तो अच्छा नहीं लगता, और अगर ज़्यादा लिया जाए तो नहीं अच्छा लगता। अब ये इंसान की फितरत है, नबी के चचा हो या कोई भी हो, यहाँ पैसा उनसे लिया गया फ़िदिया। इसी तरीके से फ़िदिये की जब बात आई किसकी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद हजरत अबुल आस की, तो सहाबा ने देखा हुजूर की आंखों में आंसू, तो सहाबा सब हैरत में पड़ गए, या अल्लाह हुजूर की आंखों में आंसू कैसे? तो पता चला कि अबुल आस की रिहाई के लिए फ़िदिये में रुपया नहीं आया, एक हार आया है। क्या आया है? हार। उस हार को अल्लाह के नबी ने देखा तो आपकी आंखें बरसने लगी, क्यों? ये हार आपकी ज़ौजे मुतहरा उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजा रजी अल्लाह अन्हा का था, जो उन्होंने अपनी बड़ी बेटी हजरत ज़ैनब को निकाह के वक्त बतौर हदीये के दिया था। बेटी ने अपने शौहर की रिहाई के लिए वही माँ का यादगार हार भेज दिया, हुजूर को याद आ गई। सहाबा ने जब ये देखा तो उनका, अल्लाह के रसूल, हम सब इजाज़त देते हैं अबुल आस को बग़ैर फ़िदिये के रिहा कर दिया जाए, हार भी दे दिया जाए और अबुल आस को भी रिहा कर दिया जाए। ये सब मनाजिर हैं उस मौके के। तो गर्दे के जब पैसा लिया गया माल गनीमत में तो बड़ा बुरा लगा, कायम फ़िदिये में। अल्लाह ताला ने आगे की आयत में नाजिल करके क्या बताया कि तुम लोगों ने फ़िदिया, जो तुमसे पैसा लिया गया और फिर तुम लोग मुसलमान भी हो गए, अगर वाकई तुम सच्चे दिल से ईमान लाए हो तो जितना तुमसे लिया गया है उससे ज़्यादा इसी दुनिया में तुम्हें दे दिया जाएगा, और आखिरत में सवाब अलग से मिलेगा। चुनाचे बहरैन से माल गनीमत में बहुत ज़्यादा माल आया, 80,000 दराहिम। आपने अपने चचा को बुलाया हजरत अब्बास को और सारे मुसलमानों को बांटे, और अब्बास से कहा ले लो भाई, इसमें अल्लाह ने कहा था ना, तुम अगर ईमान लाए सच्चे दिल से, जो तुमसे आज फ़िदिया लिया जा रहा है उसका बदला दुनिया में दिया जाएगा। देखो अल्लाह ने भेज दिया। तो हजरत अब्बास ने अच्छा खासा पैसा गठरी में बांधा। अब जाहिर है उस ज़माने में पैसे की ये शक्ल तो नहीं थी, ये नोट कागज़ के। अब वो उसके बाद जब उठाया तो उठ ना सका, तो अल्लाह के नबी से कहा सहारा, आपने कहा सहारा मैं नहीं लगाऊंगा,
कहा सहाबा से कह दीजिए कि ये गठरी उठवा दें। आपने फरमाया मैं किसी से नहीं कहूँगा, जितना उठ सके उतना उठाऊँ। तो उन्होंने फिर गठरी खोली, कम किया और कम करके फिर वो ले गए। हजरत अब्बास कहते थे कि अल्लाह ने दो चीज़ों का वादा किया है, कौन कौन? एक तो अगर मुखलिस ईमान वाले हो तो जो माल लिया गया था उससे ज़्यादा इसी दुनिया में दिया जाएगा, मैंने ये वादा पूरा होते हुए आँखों से देख लिया है। दूसरा वादा था अल्लाह मग़फ़िरत फरमा देगा, जब ये पूरा हुआ तो वो वादा भी आखिरत में। अल्लाह क्या फरमाता सुनिए, अल्लाह ने फरमाया अय्युहन नबी कुल लिमन फी अयदीकुम मिनल असरा, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए उन लोगों से जो आपके कब्ज़े में है कैदी, इन यअलमिल्लाहु फी कुलूबिकुम खैरा, अगर अल्लाह ताला को मालूम हुआ तुम्हारे दिलों में भलाई यानी ईमान, यूतिकुम खैरम मिम्मा उखिज़ मिनकुम, तो अल्लाह तुम्हें अता फरमाएगा उससे बेहतर जो तुमसे लिया गया। वयग़फिरु लकुम, दूसरा वादा क्या है? और अल्लाह तुम्हारी मग़फ़िरत भी कर देगा। वल्लाहु ग़फूरुर रहीम, अल्लाह बख्शने वाला रहम फरमाने वाला है। चुनाचे बहरैन के माल से हजरत अब्बास को जितना लिया गया था, कल 20 ऊकिया मैंने दिया था, अब्बास कहते हैं आज मेरे 20 ग़ुलाम हैं और हर ग़ुलाम 20,000 की मिल्कियत का मालिक है। अल्लाह ने इतनी नवाजिश की है, ये बेहतर है या वो बेहतर है? वल्लाह वही युरीदू खियानतक फ़क़द खानुल्लाह मिन क़ब्ल फ़अमकन मिनहुम, और ऐ पैगंबर अगर ये कैदी झूठ मूठ इस्लाम लाएं, काहे के लिए इस्लाम लाएं? हो सकता मेरे ऊपर रहम किया जाए, फिदिया छोड़ दिया जाए, माफ़ कर दिया जाए, इसलिए हम कहते हैं हम मुसलमान हो गए। मुसलमान धोखा देने के लिए इस्लाम कबूल करें तो ऐ पैगंबर आप फिक्र न कीजिएगा, अगर ये धोखा देना चाहेंगे फिर भी ये आपकी गिरफ्त से बाहर नहीं जा पाएंगे। फरमाया वही युरीदू खियानत का, और अगर ये लोग आपके साथ खयानत का इरादा करें, बदहदी का इरादा करें, गद्दारी का इरादा करें, फ़कद खानुल्लाह मिन क़ब्लू, ये इससे पहले भी खयानत कर चुके हैं, शिर्क किया इन्होंने, कुफ्र किया। अल्लाह ने एक वादा लिया था सबसे आलम अरवाह में, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूँ? तो अकेले अल्लाह की इबादत करना ये वादा पूरा करना है, अल्लाह को छोड़कर गैरुल्लाह की इबादत करना ये अहद को तोड़ देना और खयानत है। इन लोगों ने पहले खयानत की थी, चुनाचे बद्र में गिरफ्तार हो गए। अगर आइंदा ये खयानत करेंगे तो फिर गिरफ्तार नहीं होंगे? अरे बोलो ना, जब पहले खयानत की तो गिरफ्तार हो गए, हालांकि तादाद इनकी ज़्यादा थी, ताकत इनकी ज़्यादा थी। अगर दोबारा खयानत करेंगे फिर ये पकड़े जाएंगे। वही युरीदू खियानत का, अगर ये आपके साथ खयानत का नक़्ज़ अहद का इरादा रखते हैं, फ़कद खानुल्लाह मिन क़ब्ल, ये अल्लाह से खयानत इससे पहले कर चुके, फ़ाम करम इनकुम, तो अल्लाह ताला ने इनको गिरफ़्तार करवा दिया, खयानत की थी अल्लाह ने गिरफ़्तार करवा दिया। वल्लाहु अलीमुल हकीम, अल्लाह इल्म वाला हिकमत वाला है, अगर अल्लाह जानता है अगर उन्होंने गद्दारी की तो फिर से ये गिरफ़्तार होंगे और अल्लाह की गिरफ्त और पकड़ से अपने आप को बचा नहीं पाए। इन्नल्लज़ीना आमनू व हाजरू व जाहदू बि अमवालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाह वल्लज़ीना आवौ व नसरू उलाइका बअज़ुहुम औलियाउ बअज़। हुआ क्या था, मक्के से मदीने सहाबा ने हिजरत की थी और ये हिजरत करना नफिल था, क्या था? फ़र्ज। लिहाजा जिन सहाबा ने हिजरत की उनका दर्जा बहुत बड़ा, सहाबा के दो गिरोह मुहाजिर और अंसार, मगर इन दोनों गिरोहों की कुर्बानियाँ बहुत,
लेकिन इनमें दर्जा किसका बड़ा है? मुहाजरीन का दर्जा। इन्होंने हिजरत की। जब हिजरत करके ये मदीने पहुँचे तो मदीने वालों ने इनकी नुसरत की, अपने घरों में ठहराया, अल्लाह के नबी ने भाईचारा करा दिया। तो अल्लाह ताला ने बताया कि तुम्हारे वो सगे रिश्तेदार जो मक्के में हैं वो तुम्हारे वारिस नहीं बन सकते। तुम्हारे वारिस कौन होंगे? जो अल्लाह के नबी ने भाईचारा कराया है मुहाजिर अंसार का, यही वारिस हो सकते हैं। क्यों? इन्होंने हिजरत की है, इन्होंने नुसरत की। और वो लोग जो हैं वहाँ मक्के में जो हैं, जिन्होंने हिजरत नहीं की, वो मुसलमान हैं नहीं। लिहाजा काफिर का वारिस मुसलमान नहीं होगा और मुसलमान का वारिस काफिर नहीं होगा। क्या कहा अल्लाह ताला ने, सुनिए, वल्लज़ीना आमनु व हाजरू, बेशक जो लोग ईमान लाए और जिन्होंने हिजरत की, वजाहदू बि अमवालिहिम व अनफुसिहिम, और जिहाद किया अपने मालों के साथ, अपनी जानों के साथ अल्लाह के रास्ते में, ये वल्लज़ीना आवौ व नसरू उलाइका बादुहुम औलियाउ बाद, और वो ईमान वाले जिन्होंने मक्के से आने वालों को ठिकाना दिया, आवौ ठिकाना दिया, व नसरू और उनकी मदद की, उलाइका बादुहुम औलियाउ बाद, इनमें से बाद के वली हैं। बाद के वली हैं मतलब इनमें से बाद के वारिस हैं। अगर मुहाजिर मरेगा तो अंसारी वारिस होगा, अंसारी मरेगा तो मुहाजिर वारिस होगा। क्यों? अल्लाह के नबी ने इनमें भाईचारा करा दिया। इनके सगे भाई हैं मगर ईमान वाले नहीं। जब ईमान वाले नहीं तो ईमान वाले का वारिस गैर ईमान वाला नहीं होगा और गैर ईमान वालों के वारिस ईमान वाले नहीं। والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا, और जो लोग हिजरत करके आ गए मुसलमान, इनसे दोबारा चारा हो गया, इन्हीं मुसलमानों के वो रिश्तेदार जो ईमान तो ले आए मक्के में रहे, उन्होंने हिजरत नहीं की, और हिजरत करना फ़र्ज था, लिहाजा वरासत में उनको हिस्सा नहीं मिलेगा। किसको? जो उनके सगे रिश्तेदार हैं, ईमान ला चुके हैं मगर उन्होंने हिजरत नहीं की। वल्लज़ीन आमनू, और जो ईमान ला चुके, वलम युहाजिरू, और उन्होंने हिजरत नहीं की, मालकुम मिन विलायतिहिम मिन शय, तुम्हारे लिए उनकी मीरास में कोई हिस्सा नहीं। कब हिस्सा होगा? हत्ता युहाजिरू, यहाँ तक कि वो भी हिजरत करके आ जाए। एक मसला। दूसरा मसला, मुसलमान हो गए मगर उन्होंने हिजरत नहीं की, वरासत में तो उनको नहीं मिलेगा, लेकिन चूंकि वो मुसलमान हैं, अगर वो तुम्हें मदद के लिए बुलाएं कि मुझे सताया जा रहा है दीन की खातिर, मुझे परेशान किया जा रहा है, तो उनकी मदद करना तुम्हारे ऊपर, बोलो, फ़र्ज़ है उनकी मदद करना। लेकिन मदद करना फ़र्ज़ है मगर एक सूरत में मदद करने की इजाज़त नहीं, ये इस्लाम है, बताइए। दुनिया की किसी मज़हब में ये चीज़ नहीं। क्या बताया? वो मुसलमान तुम्हारे भाई हैं, वो अगर तुम्हें मदद के लिए बुलाएं तो तुम्हारे लिए उनकी मदद के लिए जाना तुम्हारे ऊपर फ़र्ज़ है, लेकिन एक सूरत में तुम उनकी मदद के लिए नहीं जा सकते। वो क्या सूरत है? अगर उनको वो लोग सता रहे हैं, वो काफिर जिनसे तुम्हारा मुआहदा है, जिनसे तुम्हारा मुआहदा है, हम तुमसे नहीं लड़ेंगे, तुम हमसे नहीं लड़ोगे, अगर वो उनके खिलाफ तुम्हारे मुसलमान भाई जिन्होंने हिजरत नहीं की, अगर तुम्हें मदद के लिए बुलाएं तो उनकी मदद के लिए जाना तुम्हारे लिए जायज़ नहीं है। क्यों जायज़ नहीं है? इसलिए कि ये मुआहदे की खिलाफ वर्दी। आप बताइए, इतनी मुआहदे की पासदारी दुनिया के किसी मज़हब में नहीं है। यहाँ तो मफादात पे मुआहदे होते हैं, पहले किसी से मुआहदा था, वो कमज़ोर हो गया, दूसरा ताकतवर हो गया, उसको छोड़ दी, लात मार दी, दूसरे से मुआहदा कर लिया, यही होता है। अल्लाह फरमाता है, वइन इस्तनसरूकुम फिद्दीन, और अगर वो तुमसे मदद मांगे दीन के काम में, फ़अलैकुमुन्नसरु, तो तुम्हारे ऊपर लाजिम है मदद करना,
इल्ला अला कौमिन बैनकुम व बैनहुम मीसाक, मगर उस कौम के ख़िलाफ़ मदद करने की इजाज़त नहीं है तुम्हारे दरमियान में, उस कौम के दरमियान में कोई मुआहदा हो चुका है। वल्लाहु बिमा तअमलूना बसीर, और अल्लाह जो कुछ तुम अमल कर रहे हो सब कुछ देख रहा है, अल्लाह की नज़र में सब है। والذين كفروا بعضهم اولياء بعض, और जिन्होंने कुफ्र किया इनमें के बाद बाज के वली हैं, बाद बाद के वली हैं मतलब यानी ईमान वाले ईमान वालों के वारिस हैं, और जिन्होंने कुफ्र किया इनमें से बाद बाद के वली हैं मतलब वारिस हैं, काफिरों का वारिस काफिर होंगे, समझ रहे हैं। ईमान वालों का ताल्लुक ईमान वालों से, ईमान वाले ईमान वालों के मददगार हैं, और जो काफिर हैं वो काफिरों के मददगार हैं। लिहाजा जब काफिर लोग मुत्तहिद हैं काहे में एक दूसरे के साथ, काफिर लोग मुत्तहिद हैं एक दूसरे के साथ, लिहाजा ईमान वालों को भी मुत्तहिद होना चाहिए। ईमान वाले ईमान वालों से ताल्लुक रखें, काफिर काफिरों से ताल्लुक रखते हैं। आज देखिए दुनिया का नज़ारा, काफिर एक थोड़ी है, इस्लाम के अलावा जितनी दुनिया के अंदर मजाहिब हैं ये सब क्या हैं, सब काफिर। अलकुफ्र मिल्लतुन वाहिदा, कुफ्र एक मजहब है। बुत की पूजा करने वाले या ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा कहने वाले या उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा कहने वाले, यहूदी ईसाई मजूसी आग के पुजारी सितारों के पुजारी पानी के पुजारी आग के पुजारी दरख्त के पुजारी अल्लाह के अलावा जो किसी की भी पूजा करते हों, अगरचे वो सब कौमें अलग अलग समझी जाती हैं लेकिन वो सब काफिर हैं और सब आपस में मुत्तहिद हैं। इसका तकाजा क्या है, ईमान वालों को भी आपस में मुत्तहिद होना चाहिए। अल्लाह कहता है वो तो मुत्तहिद है, अगर तुम मुत्तहिद न हुए तो ज़मीन में बड़ा फसाद फैलेगा, और हो रहा है फसाद नहीं, मुसलमानों में इत्तेहाद न होने के नतीजे में क्या हुआ, कभी यहाँ हमला कभी वहाँ हमला, कभी इसको मिटा दिया कभी उसको मिटा दिया, मनमानी हो रही दुनिया में। अल्लाह फरमाता है वल्लज़ीन कफरू बादहुम औलिया बाद, और वल्लज़ीन कफरू जो काफिर हैं वो एक दूसरे के वली हैं वारिस हैं दोस्त हैं। इल्ला तफअलू, अगर तुम ऐसा नहीं करोगे, तकुन फितरतुन फिल अर्ज़ व फसादुन कबीर, तो ज़मीन में फितना बरपा होगा और बहुत बड़ा फसाद होगा। वल्लज़ीन आमनू व हाजरू व जाहदू फी सबीलिल्लाह والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة وأجر عظيم। अल्लाह ताला फरमाता है हिजरत दो लोगों ने की, हिजरत करने वाले दो तरह के लोग कौन, एक तो वो लोग थे जिन्होंने शुरू में अल्लाह का हुक्म पाते ही हिजरत कर ली, जैसे हुक्म आया खट से। एक वो लोग थे जो उन्होंने ईमान बाद में कबूल किया और हिजरत भी उन्होंने बाद में की, हिजरत दोनों ने की, दोनों ने ईमान कबूल किया, दोनों मुहाजिर हैं दोनों मोमिन हैं, मगर दोनों का दर्जा बोलो बराबर नहीं है। जिन्होंने पहले हिजरत की है जो पहले ईमान लाए उनका दर्जा बड़ा है। फरमाया والذين آمنوا وهاجروا, जो ईमान लाए और जिन्होंने हिजरत की, وجاهدوا في سبيل الله, और अल्लाह के रास्ते में जिहाद किया, والذين آووا, और वो लोग जिन्होंने मुहाजिरीन को ठिकाना दिया, ونصروا, और उनकी मदद की, أولئك هم المؤمنون حقا, ये सब के सब सच्चे और पक्के क्या है, सच्चे पक्के मोमिन हैं, अल्लाह के मुखलिस बंदे हैं, इनका मकाम बहुत ऊंचा है। क्या मिलेगा इनको, लहुम मग़फ़िरतुन व अजरुन अज़ीम, इनके लिए आखिरत में बड़ी मग़फ़िरत है, और रिज़्क़ुन करीम, और जन्नत में इनके लिए मुअज़्ज़ज़ रोज़ी है, बहुत आला दर्जे की नियामतें हैं। ये मुहाजिरीन की पहली क़िस्म। दूसरी क़िस्म, वल्लज़ीन आमनू मिन बादु हाजरू व जाहदू मअकुम, और वो लोग जो ईमान लाए इनके बाद,
ये बीच में तबादला बड़ा ख़राब लगता है, चाहे पर्ची कहो चाहे कलम कहो। अरे थोड़ी देर हाथ में रहे तो हर्ज क्या है। वो उधर से चला मैंने देखा, फिर वो यहाँ पे पहुँचा मैंने देखा, फिर इधर से इधर गया मैंने देखा। आप लोगों पे कोई असर ही नहीं। والذين آمنوا من بعد, वो लोग जो ईमान लाए इनके बाद, किसके बाद, जो पहले ईमान ला चुके थे उनके बाद में ईमान लाए, ईमान वाले ये भी हैं वो भी हैं। وهاجروا وجاهدوا معكم, और फिर उन्होंने हिजरत भी की और जिहाद भी किया तुम्हारे साथ। فأولئك منكم, ये भी तुम्ही में से हैं। तुम्ही में से मतलब ये भी मोमिन हैं और तुम भी मोमिन हो, ये भी मुहाजिर हैं तुम भी मुहाजिर हो, लेकिन दर्जा उनका बाद वालों का कम है और पहले वालों का ज़्यादा है। लेकिन पहले क्या मसला था कि जिन लोगों ने हिजरत की और मदीने आ गए, अल्लाह के नबी ने भाईचारा करा दिया, तो उनमें कौन वारिस होता था? मुहाजिर का अंसारी और अंसारी का मुहाजिर। ये कब की बात है? जब मुहाजिर साहबा हिजरत करके आ गए और उनके सगे रिश्तेदार ईमान नहीं लाए थे और उन्होंने हिजरत नहीं की थी, जब वो ईमान ले आए सगे रिश्तेदार और हिजरत करके मदीने आ गए, तो अब अल्लाह क्या कहता, अब वो जो वरासत का मसला था वो मसला ख़त्म। अब मुहाजिर का वारिस अंसारी नहीं होगा, अंसारी का वारिस मुहाजिर नहीं होगा, बल्कि जो सगे रिश्तेदार हैं, चूँकि वो भी ईमान वाले हैं और तुम भी ईमान वाले हो, लिहाजा अब सगे रिश्तेदार ही वारिस होंगे। और सगे रिश्तेदारों में वरासत किसे मिलेगी? जो ज़्यादा करीब वाला होगा, जो करीबी रिश्तेदार होगा। वरना रिश्तेदार तो सभी हैं, अगर सभी को वरासत मिलने लगे तो हर आदमी के हिस्से में कुछ भी नहीं आएगा। इसलिए अगर चचा भी मौजूद है और भतीजा भी मौजूद है, तो भतीजा भी रिश्तेदार है और चचा भी रिश्तेदार है, तो किसको मिलना चाहिए? अगर दोनों को दे दिया जाए तो क्या बचेगा आपके पास? जो करीबी है, चचा करीब है, चचा के होते हुए भतीजे का हक नहीं है। तो ये है शरीयत का मसला, करीबी रिश्तेदारों को मिलेगा। अब बताइए, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वरासत, हुजूर की वरासत क्या है? माल नहीं है, क्या है वरासत? इल्म। हुजूर की वरासत किसे मिली? हुजूर का वारिस कौन बताओ भाई? अल उलमाउ वरासतुल अंबिया, उलमा अंबिया के वारिस हैं, जो उस ज़माने में थे साहबा भी वारिस थे, आज जो आलिम हैं वो वारिस हैं, क़यामत तक जो पैदा होंगे इन सब को वरासत में नबी के हिस्सा मिलेगा। हालांकि इनका नबी करीम अलैहिस्सलाम से कोई रिश्ता नहीं, फिर इनको वरासत क्यों मिल रही है? का है रिश्ता, रूहानी रिश्ता है, ईमानी रिश्ता है, और ईमानी रिश्ता तो सभी से है, हर उम्मती से है, सबने कलमा पढ़ा है। नबी मिसल बाप के हैं और नबी की बीवियां मिसल माँ के हैं और पूरी उम्मत औलाद की तरह है। लेकिन वही बात, वरासत इन आलिमों को क्यों मिलेगी? रिश्तेदार नबी के सब हैं रूहानी और ईमानी, मगर ये जो रिश्तेदार हैं उलमा, इनका रिश्ता नबी के ज़्यादा करीब है, और करीब वालों के होते हुए दूर वालों को वरासत नहीं मिलती है, लिहाजा ये करीबी हैं अल्लाह के नबी, बशर्ते कि वो आलिम हकीकत में आलिम हो। इसलिए बहरहाल आलिम है तो है, उसको नबी की वरासत मिली है, इल्म मिला वो है कैसा भी, जब इल्म ही वरासत है नबी की, इल्म तो है उसके पास, अरे है नहीं है? अगर कोई आदमी किसी का करीबी रिश्तेदार हो, गौर से सुनिएगा, करीबी रिश्तेदार हो,
और दूसरा आदमी जो है मगर वो जुआरी भी हो शराबी भी हो, कौन दूसरा आदमी नहीं जो करीबी रिश्तेदार है वो जुआरी भी हो शराबी भी हो और सबसे करीबी रिश्तेदार भी हो, महल्ले में एक दूसरा आदमी भी हो वो बड़ा मुत्तकी हो बड़ा परहेजगार हो बड़ा तहज्जुद गुजार हो बड़ा सदका करने वाला हो बिल्कुल वली हो, तो वरासत किसे मिलेगी? बोलो ना। और तुम उधर देख रहे हो, इसका मतलब सुना नहीं तुमने, देखा कयूम को किधर से आ रहे हो? बोलो, नहीं समझ में आया। एक आदमी का सगा रिश्तेदार है वो शराबी है जुआरी है हर ऐब उसमें, और दूसरा आदमी रिश्तेदार नहीं है मगर बुजुर्ग बहुत है फरिश्ते की तरह, महल्ले में रहता है पड़ोसी है, तो वरासत में किसे हिस्सा मिलेगा? ताजुद गुजार को ना। अब वो तो साहब शराबी जुआरी है, का शराबी जुआरी होने की वजह से थोड़ी मिल रही है वरासत। क्यों मिल रही है वरासत? रिश्तेदारी की वजह से। मालूम यह हुआ इन उलमा का अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से रिश्ता है, रिश्ते की बुनियाद पर वरासत इनको इल्म मिला है। अगर ये अपने इल्म पर आमिल भी हैं तो भाई क्या कहना, अगर आमिल नहीं भी हैं जब भी इनकी इज्जत, जब भी इनकी इज्जत की जाएगी, क्यों? इसलिए कि नबी का इनसे रिश्ता है। बड़ी मुश्किल है, बहुत आजिज़ किया है। तो नबी से इनका रिश्ता है, ताल्लुक है। हज़रत मौलाना अबरारुल हक साहब रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह उनको गरीक़ रहमत करे, हज़रत फरमाते थे, मिसालें देके बड़ी उम्दा बातें फरमाते थे, कहते थे आलिम जो है ये कुरान की तरह है। कैसा है? कुरान की तरह। कुरान करीम अगर पुराना हो जाए, बोसीदा हो जाए, वरक फटने लगें, पढ़ने के लायक न रहे, तो उसकी इज्जत नहीं करना चाहिए। बोलो, करी जाएगी नहीं करी जाएगी? वो इस्तेमाल के लायक नहीं मगर है तो कुरान, पढ़ने के लायक नहीं मगर है तो कुरान, इज्जत का मुस्तहिक। इसी तरीके से आलिम, इल्म शरीयत उसके पास है, आमिल नहीं है मगर आलिम तो है। उसकी नकल मत करो, उसकी पैरवी मत करो, वो नमाज नहीं पढ़ रहा है। आपने कहा मौलाना साहब नमाज पढ़ रहे, हम भी नहीं पढ़ेंगे, ये हुआ पैरवी। पैरवी ना करो, जैसे उस कुरान को जो बोसीदा होगा पढ़ नहीं रहे हैं, फ़ायदा नहीं उठा रहे हैं मगर कुरान की इज्जत करेंगे, उस आलिम की पैरवी ना करो लेकिन इज्जत उसकी भी करना चाहिए। अल्लाह ताला क्या फरमाता है, वउलुल अरहाम बादहुम औला बिबादिन फी किताबिल्लाह। पहले जो रिश्ता हो रहा था, वरासत मिल रही थी, वो किस बुनियाद पर? कि एक मुहाजिर एक अंसार भाईचारा हो गया, वरासत मिल रही थी। अब ये मेयार नहीं है, अब मेयार क्या है? वउलुल अरहाम और रिश्तेदार, बादहुम औला बिबादिन, उनमें से बाद के ज़्यादा करीब हैं, फ़ी किताबिल्लाह अल्लाह के हुक्म में, अल्लाह की किताब में, अल्लाह के हुक्म शरई में करीबी रिश्तेदार को करीबी रिश्तेदार की वरासत मिलेगी। अब भाईचारे की वजह से वरासत नहीं मिलेगी। इन्नल्लाह बिकुल्लि शयइन अलीम, बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ से वाकिफ़ है, हर चीज़ को जानता है। इसी एतबार से अल्लाह ताला ने क़यामत तक के लिए अहकाम दिए हैं। अल्लाह की मेहरबानी से सूरह अनफाल मुकम्मल हो गई। इसके बाद जो सूरत आ रही है उस सूरत का नाम है सूरह तौबा, सूरह तौबा। और भी इसके नाम है, सूरह फाजिहा भी इसका नाम है, और भी नाम, सूरह बरात भी इसका नाम है। यही वो सूरत है जिस सूरत के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं लिखा हुआ है। क्यों नहीं लिखा है, क्या मसला है,
तिलावत अगर ऊपर से करते चले आ रहे हैं और ये सूरत शुरू हो जाए तो फिर बिस्मिल्लाह पढ़ने की ज़रूरत नहीं। और अगर यहीं से आप शुरू कर रहे हैं तिलावत तो औज़ु बिल्लाह भी पढ़ें और बिस्मिल्लाह भी पढ़ें। बकिया मज़ीद इस सिलसिले में गुज़ारिशात फिर अर्ज़ की जाएंगी, अल्लाह कबूल फरमाए। अल्लाह, एक खातून हैं वो कुरान का दर्स करती हैं, उसमें जाना कैसा है? ज़ाहिर है जब मर्द दर्स देते हैं तो आपको मर्दों के दर्स में जाना चाहिए, ख़वातीन के दर्स में ख़वातीन जाएं, और बशर्ते कि वाकई वो खातून कुरान और हदीस की आलिमा हों। इसलिए कि इस वक्त जो है फितने का ज़माना है, बहुत सारे लोग आ जाते हैं हालांकि आलिम नहीं होते, और दर्स कुरान के उन्वान से और इज्तिमे के उन्वान से अकीदों का सौदा करते हैं, लोगों को शकूक व शुबहात में मुब्तला करते हैं। इसलिए जिसके बारे में पता चल जाए ये मोतबर है उसी का दर्द सुनना चाहिए। हर डॉक्टर से इलाज करा लेते हैं लोग ना, जो भी मिल जाए सबसे करा लेते हैं ना, झोला छाप डॉक्टरों से लोग इलाज नहीं कराते। क्यों भाई? डॉक्टर तो वो भी हैं। इसलिए ज़रूरत है काबिल एतमाद उलमा के दर्स में, उनकी मजलिसों में और उनकी महफिलों में जाया जाए। एक साहब बयान में बता रहे थे कि जन्नत में अंगूर घड़े के बराबर होगा, तो हमने उनसे पूछा फिर मुंह कितने बड़े होंगे, तो उन्होंने कहा कि ये मौलाना से पूछो, तो आप ही बता दिए मुंह कितने बड़े होंगे। देखिए वो जन्नत है और ये दुनिया है, वहाँ की नेमतें भी अलग हैं और वहाँ जन्नत में जाने वालों के हालात भी अलग हैं, उनका कद भी अलग है, उनकी शक्लें भी अलग हैं। उनका कद वो होगा जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का था, 60 गज़, और जितना कद आदमी का होता है उसी एतबार से उसकी आँखें भी होती हैं, उसी के एतबार से उसका मुंह भी होता है, उसी के एतबार से उसके हाथ भी होते हैं, उसी के एतबार से उसके पैर भी होते हैं, लिहाजा कोई मसला नहीं। जन्नत पे इतना बड़ा अंगूर खाएंगे कैसे, बड़ी तकलीफ़ होगी, खाने का भी जी चाह रहा है और ये बड़ा भी है। जन्नत में तकलीफ़ नाम का की कोई चीज़ नहीं। सुभान अल्लाह। मोहम्मद खालिद मरहूम के लिए दुआए मग़फ़रत कर दीजिए, जल गए थे। अल्लाह तबारक ताला मोहम्मद खालिद मरहूम की मग़फ़रत फरमाए और उनके हाल पर रहम फरमाए और उनके घर वालों को अल्लाह सब्र जमील की तौफीक अता फरमाए। जो लोग अचानक जल के मर जाते हैं उनको हदीस में शहीद कहा गया है, इंशाअल्लाह उनके साथ अच्छा ही मामला होगा। लोग कहते हैं कि खुशबू को टोकना नहीं चाहिए कि कहाँ से आ रही, इसका क्या मसला है? ये कोई मसला नहीं, ये लोगों का बनाया हुआ अपना मसला है। पेशाब के कतरे अपने आप टपक जाते हैं तो नमाज कैसे पढ़ें? अगर पेशाब के कतरे इतने टपकते हैं कि 4 रकात नमाज भी आदमी नहीं पढ़ सकता, वुज़ू किया और आए और कतरा टपक गया, तो ऐसे शख्स का मसला फिर माजूर का मसला है, यानी उसको पैड वगैरह बांध लेना चाहिए। और बीच में अगर कतरे टपकते भी हैं, जब भी हर नमाज के लिए नया वुज़ू कर ले, हर नमाज के लिए नया वुज़ू करे, उसके बाद जितनी चाहे नफले पढ़े, जितने चाहे सुन्नतें पढ़े, कतरे टपक भी रहे हों जब भी उसकी नमाज हो जाएगी। जुमे की सुन्नतों में नियत जुमे की करें या जोहर की? दिन कौन सा है वो? है जुमे का है ना, तो जुमे की कर लो। नियत नाम तो दिल के इरादे का है, वह सुन्नत है। जिस मस्जिद में 2 नंबर की बिजली से एसी चलती हो उस मस्जिद में नमाज पढ़ना कैसा है? नमाज तो आप पढ़ लीजिए, मगर जो लोग चलाने वाले हैं और चलवाने वाले हैं वो गुनहगार होंगे।
वो लोग गुनहगार होंगे, उनकी पकड़ अल्लाह के वहाँ उनकी हो। लिहाजा अगर वो ला इल्म है, मसला नहीं जानते हैं, तो उनको मसला बताएं अकेले में, मस्जिद में हंगामा न करें। साहब चोरी से बिजली जल रही या बाहर सड़क के ऊपर तमाशा शुरू कर दे। जिस मस्जिद के इमाम साहब चोरी की बिजली इस्तेमाल करते हों, उनके पीछे नमाज पढ़ना, कैसा नमाज तो आपकी हो जाएगी। अब वो चोरी की बिजली इस्तेमाल करते हैं तो अल्लाह ताला उनसे उसके बारे में सवाल करेगा, आप क्यों परेशान हैं। किराए के मकान में अगर मकान मालिक चोरी की बिजली देता है लेकिन किराएदार से पैसा लेता है, तो किराएदार पर गुनाह होगा कि नहीं होगा? जाहिर बात है अगर उसे मालूम है और वो मकान के किराएदार है तो जाहिर बात है वो तो अपना बिल अदा कर रहा है। अब ये मकान मालिक गड़बड़ कर रहा है, उसकी ज़िम्मेदार कौन होगा? जो मुजरिम है उसी का मुआखज़ा होगा। اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اے اللہ ہم سب کی حاضری کو اپنی رحمت سے قبول فرما، ایمان کامل عطا فرما، اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما، ادھر سے قرآن کو اپنی رحمت سے قبول فرما، اس کی برکت سے عقائد اعمال اخلاق معاشرے کی اصلاح فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، حاجت مندوں کی حاجتوں کو پورا فرما، جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے ان کا ہم پر حق ہے، اے اللہ ان سب کے نیک مقاصد میں کامیابی نصیب فرما، جو دنیا سے جا چکے ان سب کو معاف فرما، ہم سب کو اسلام پر زندہ رکھ، ایمان پر موت دے، ایمان والوں کے ساتھ حشر فرما، آمین یا رب العالمین وصلی اللہ